ब्रह्म का अर्थ है तपस्या। कठोर तपस्या का आचरण करने वाली देवी को ब्रह्मचारिणी कहा जाता है। भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए माता पार्वती ने हजारों वर्षों तक कठोर तप किया था। अपनी इस तपस्या की अवधि में इन्होंने कई वर्षों तक निराहार रहकर और अत्यंत कठिन तप से महादेव को प्रसन्न कर लिया। इसलिए माता को ब्रह्मचारिणी के नाम से जाना गया। इनके दाहिने हाथ में जप की माला एवं बाएं हाथ में कमंडल रहता है। ब्रह्मचारिणी का अर्थ है वह जो असीम अनंत में विद्यमान और गतिमान है, एक ऊर्जा जो ना तो जड़ ना ही निष्क्रिय है। नवरात्र पर्व के दूसरे दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना होती है। साधक इस दिन अपने मन को मां के चरणों में लगाते हैं। इस प्रकार मां ब्रह्मचारिणी सर्वव्यापक चेतना है। जय माता दी।